नमस्कार, आप देख रहे हैं जनाधिकार टीवी न्यूज। जन जन की आवाज, सच दिखाते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं जनाधिकार टीवी न्यूज जन जन की आवाज़। आइए नज़र डालते हैं आज की ताज़ा तरीन अहम खबरों की ओर। बारिश होने पर खुली नगर पंचायत की पोल। खबर उत्तर प्रदेश के जिला सीतापुर के महमूदाबाद के कस्बा पैंतेपुर से है, जहां घरों व कपड़ा मंडी का हाल है। दुकान में पानी इतना भर गया है कि दुकानदार का लाखों रुपए का नुकसान हो गया, जिसकी भरपाई कौन करेगा। इसमें पूरी कमी पैंतेपुर टाउन एरिया और ठेकेदार की है, क्योंकि जब रोड बन रही थी तब इनसे कोई भी देखने नहीं आया। जबकि मंडी के लोग टाउन एरिया में और ठेकेदार से शिकायत भी की, फिर भी इस पर कोई गौर नहीं किया गया। यह काम सिर्फ लेबर के ऊपर छोड़ दिया गया, जिसका भुगतान आज मंडी वालों को भुगतना पड़ रहा है। दुकानदारों ने बताया कि राजा साहब के लोग सिर्फ किराया लेने आते हैं, उनको किसी भी दुकानदार की समस्याओं से कोई लेना देना नहीं है। जनाधिकार दोस्ती की जन जन की आवाज़। जिला संवाददाता अनुज कुमार जैन में।